माय चैनल मम्मी दी पंजाबी रसोई। मैं प्रदीप को आज हम बना रहे हैं आंवला की चटनी, जो बहुत ही टेस्टी और बढ़िया बनके तैयार होती है और सभी पसंद करते हैं इसे खाना। आंवला ले लिया है हमने 500 ग्राम। इसे साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे और कपड़े से साफ कर लेंगे इसे, ताकि पानी ना रहे इसमें। सर्दियों में बहुत ताजे ताजे आंवले आ जाते हैं बढ़िया। आंवला हमने बिल्कुल मीडियम साइज़ के लिए साफ सुथरे देख के, पत्तों के निशान हो तो कोई परेशानी नहीं है। आंवले को कट कर लेंगे हम छोटे छोटे टुकड़ों में। इसके बीज को अलग कर लेंगे, ऐसे काट के पूरी तरह से निकाल लेंगे कट करते हुए। बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनके तैयार होगी चटनी। इसमें हम पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। सारे हम लोग ऐसे ही निकाल लेंगे हम कट करके, बीज अलग करके। आंवला हमने काट लिए, देखिए। अब इसे हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से पीसना है हमें, बिल्कुल बारीक। सारे आंवलों को ऐसे ही पीस लेंगे हम। आंवले हमारे पीस चुके हैं। अब इसमें डालने के लिए हमने 300 ग्राम गुड़ ले लिया। आप चीनी भी ले सकते हैं गुड़ की जगह। और अजवाइन ले लिया है हमने आधा चम्मच। 1 चम्मच हमने सौंफ लिया दरदरी पीस के। नमक ले लिया है, सादा ले लिया आधा चम्मच, और काला नमक ले लिया आधा चम्मच। और अपने भुने जीरे का पाउडर लिया आधा चम्मच। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर ले लिया। आप पीसी हुई डाल सकते हैं और कुटी हुई भी। फ्लेम ऑन करके हम रखते हैं पैन को और बनाना शुरू करते हैं चटनी। बिना पानी के बनाएंगे इसे। आप 1 साल तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। और ये फ़ायदेमंद भी बहुत रहती है। आंवला वैसे तो नहीं खाया जाता खट्टेपन के कारण, लेकिन बनाएंगे तो आप रोज़ ही खा पाएंगे इसे। इतनी टेस्टी लगती है ये खाने में। मीडियम फ्लेम पे पकाते हैं इसे हम। 10 मिनट के लिए पकाएंगे। जैसे जैसे ये पकती जाएगी सॉफ्ट हो जाएगी। आप देख रहे हैं कितना चेंज आ गया है पहले से। 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे भून लेते हैं। ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं आंवला। आंवला हमारे बाल और आंखों के लिए बहुत फायदेमंद रहता है। डेली की रूटीन में हमें जरूर इसे इस्तेमाल करना चाहिए किसी ना किसी रूप में, चाहे अचार हो, चटनी हो। अच्छी तरह से पका लेंगे इसे चलाते हुए। रोकना नहीं है, नहीं तो नीचे जलने का थोड़ा रहता है कि वो नहीं हिलाएंगे इसको अच्छी तरह से। अब इसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ के छोटे छोटे टुकड़े कर लिए ताकि ये अच्छे से भून जाए जल्दी। मीडियम फ्लेम पे ही चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे जब तक कि गुड़ मेल्ट नहीं हो जाता अच्छी तरह से। किसी चीज़ को बनाते टाइम कोशिश करते हैं कि ओरिजिनल टेस्ट का भी
ना ख़राब हो किसी भी चीज़ का। ये देखिए गुड़ हमारा मेल्ट हो गया, छोटे छोटे टुकड़े रह गए हैं, अब ऐसे ही इसको चलाते हुए मेल्ट कर लेंगे जो रह गए हैं थोड़े बहुत। कितना प्यारा कलर आया चटनी का। जो भी इसके गुण हैं ओरिजिनल या टेस्ट है, ज़्यादा पका के ख़राब नहीं करना चाहिए। जितना कम से कम हो सके आंवला को पकाना चाहिए, और थोड़ा स्वाद का देखा जाता है, इसलिए कम से कम पकाएंगे हम। सुनहरा सा कलर हो गया हमारी चटनी का, बड़ा प्यारा लग रहा है। और इसमें हम नमक डाल देंगे दोनों, जो आधा चम्मच में लिए थे, सादा नमक, काला नमक। मिक्स कर लेंगे अच्छे से नमक को। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक पूरे में मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। अब इसमें काली मिर्च और धनिया जीरे का पाउडर डाल देंगे, सौंफ और अजवाइन। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। 5 मिनट तक और इसे पका लेंगे हम। सारी चीज़ें मिक्स हो जाए। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा चटनी का। खट्टी मीठी चटनी बनके तैयार हो गई है हमारी। चटनी हमारी तैयार है। आप ठंडा होने पे इसे किसी बोतल में भर के रख सकते हैं। 1 साल तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगी है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि मेरी वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो कमेंट जरूर करके बताएं मुझे। लाइक और शेयर जरूर करें। तैयार है हमारी बढ़िया आमलों की चटपटी चटनी।